क्या तुम्हें पता है कि ये लोग इस रेस ट्रैक पर ड्रिल से सुराख क्यों कर रहे हैं? दरअसल ये नेस्कार का रेस ट्रैक है और ये जो होल किया जा रहा है इसे रिलीफ होल कहा जाता है। नेस्कार दुनिया का दूसरा सबसे पॉपुलर मोटर स्पोर्ट है, लेकिन इसमें एक ऐसी चीज है जो सिर्फ नेस्कार ट्रैक पर ही तुम्हें देखने को मिलेगी, और वो ये है कि इसका रेस ट्रैक मोड़ पर साइड से 36 डिग्री तक ऊपर उठा होता है, जिसकी वजह से कार्स हाई स्पीड में भी इन बेंड्स को पार कर देती हैं। लेकिन ट्रैक के इतने झुकाव की वजह से इसमें नीचे की साइड रेन वाटर और ग्राउंड वाटर जमा हो जाता है, जो ट्रैक पर दरार डाल सकता है। इसीलिए उस जगह ऐसे रिलीफ होल किए जाते हैं जिससे उसमें जमा सारा पानी बाहर आ जाता है।